हाय दोस्तों, मैंने आज ऑनलाइन परचेस किया है हाइड्रोलिक मशीन। 5 टन का हाइड्रोलिक जैग है। चलिए इसको अनबॉक्सिंग करके देखते हैं इसके अंदर क्या क्या फीचर दिया हुआ है। मैंने पहले से इसको खोल कर रखा हुआ, चलो इसको देखते हैं। पहले हमको मिल जाता है 2 इसका स्टैंड हैंडल, इसका अटैच कर सकते हैं। फिर इसके साथ होता है चलो पैकेट हाइड्रोलिक, इसके साथ वायर्स, ये वायर। देखिए 5 टन का हाइड्रोलिक जैक है, इसमें 5000 तक वेट उठा सकता है।